अस्सलाम वालेकुम। ये कोरोना वायरस जब से शुरू हो गया बहुत सारे लोग बहुत परेशान हैं। घर घर में ऑटो वाले बैठे हैं, लेबर काम करने वाले बैठे हैं, लेडीज़ जो भी काम था उन्होंने सब लोग घर में बैठे हैं। आप सबको भी ये बात मालूम है, बहुत परेशान हैं लोग। और हम थोड़ा मकबूल भाई सगरी हमारे आकर नो बोले ये कॉलोनी में बहुत सारे लोग परेशान हो गए बोल के बोले ज़रा, तो हम जाके सर्वे करें वहाँ पर हुंडेकर कॉलोनी और शेख कॉलोनी आज़ादपुर रोड पे। तो बहुत ही परेशान थे वहाँ पर लोग, एक टाइम का खाने के लिए भी परेशान थे। तो हम कल रात में वहाँ पर 200 लोगों को खाना बनाकर तकसीम करके आए और चावल के पैकेट भी पैक करके रखे हैं, उनको आज देने वाले हैं वहाँ पर। और ये बोला तो ज़रूरी तो नहीं है ऐसा, फिर भी हम उन लोगों को ज़रा सा हम हिम्मत देकर भी आए हैं। इंशाअल्लाह देखेंगे, अल्लाह चाहे तो और भी हो जाएगा, अल्लाह से मदद मिलेगी हमको। अब दुआ कीजिए जल्दी कोरोना वायरस ख़त्म हो जाएगा, हमारे इंडिया से पूरे वर्ल्ड से ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। सबको बोल के हिम्मत दिलाकर शाम में वहाँ पर उस जगह में खाना तकसीम कर कर आए हैं 200 लोगों के लिए। हमारे मैं अख्तर परवीन नाडगोड़ा बोल रही हूँ। ओके। मैं बोला ये मीडिया में ज़रूरी नहीं समझती थी, क्योंकि हम करने के बाद दूसरे भी लोग, उनके भी पास पैसे वाले लोग हैं, घर में बैठे हुए लोग हैं, बाहर की परेशानी लोगों को मालूम नहीं होती, दूसरे लोग बोलने तक मालूम नहीं होती, सब अपने अपने घर में बैठे हुए हैं। तो ये देखने के बाद YouTube में देखते हैं, चैनल में देखते हैं या Facebook में देखते हैं, लोगों को अवेयरनेस आ जाता है। फिर वो लोग भी एक 100 लोगों को मदद कर सकते हैं, बहुत सारे लोग हैं मदद करने वाले, हेल्पिंग नेचर वाले बहुत सारे लोग हैं। इसलिए मैं ये चाह रही थी इसमें अगर हम Facebook में, चैनल में या YouTube में डालें तो ये लोग भी फिर दूसरों की भी मदद करें इंशाअल्लाह। इसीलिए मैं ये इसमें बोलना चाह रही थी। ज़रा हमारे सगरी साहब बात करेंगे। ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದ ಸಮಸ್ತ ನಾಗರಿಕರಿಗೆ ನನ್ನ ವಿಶೇಷವಾದಂಥ ಪ್ರಣಾಮ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರ ಯಾಗೋಳ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಬಿಮಾರಿಯಾಗಿದೆ ಕೊರೋನಾ ವೈರಸ್. ಅದು ನಾವು ಹೆಂಗೆ ಅದಕ್ಕೆ ಪ್ರತಿರೋಧ ಮಾಡಬೇಕಂತ ಹೇಳಿ ನಮ್ಮ ಸೇವಾದಳ ವಿಭಾಗದ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಏನೇನು ಮಾಡಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ಈಗ ಈ ಮೀಡಿಯಾ ಮುಂಭಾಗ ನಾನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯ ಜಾತ್ಯಾತೀತ ಜನತಾದಳ ಸೇವಾದಳದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಶ್ರೀ ಬಸವರಾಜ ಪಾದಯಾತ್ರಾ ಸಾಹೇಬರದು ಆದೇಶದ ಮೇಲೆ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯ ಜಾತ್ಯಾತೀತ ಜನತಾದಳದ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಪ್ರಧಾನ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಜನರಲಾಗಿ ನಾನು ವಲ್ಸನ್ ಕುಮಾರು ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಸಹೋದ್ಯೋಗಿಗಳಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ಅತ್ತರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ನಾಡಗೋಡಾಜಿ ಅವರು ಉತ್ತರ ಕರ್ನಾಟಕದ ಅವರು ಸಂಘಟನಾ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಅವರು ಅವರು ಈ ಭಾಗದ ಉಸ್ತುವಾರಿ ಕೂಡಿ ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ನಾನು ಅವರು ಎಲ್ಲ ಕೂಡಿ ಸಮಾಲೋಚನೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ಬಡ ಜನರದು ಸಾಕಷ್ಟು ಊಟ ಸಲುವಾಗಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಇದು ಈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನಾವು ನಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿರಿಂದ ಏನು ಮಾಡಬೇಕಂದೇಳಿ ನಾನು ಶ್ರೀಮತಿ ಅತ್ತರ್ ಪ್ರವೀಣ್ಜಿ ಅವರಿಗೆ ಹತ್ರ ನಾನು ಡಿಸ್ಕಷನ್ ಮಾಡಿದೆ. ಅವರು ತಮ್ಮ ಮಿತ್ರರಾಗಿಂದ ಅನ್ಸಾರಿ ಸಾಹೇಬರು ಸಗರಿ ಸಾಹೇಬರದು ಅವರು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಸೋಷಿಯಲ್ ವರ್ಕರು. ಅವರು ಒಂದು ಈ ಭಾಗದ ಎಲ್ಲ ಜನರದು ವೆಲ್ ನೋನ್ ಆಗಿ ಇರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮುಖಾಂತರ ಚರ್ಚಾ ಮಾಡಿ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ದಕ್ಷಿಣ ಉತ್ತರ ಮತಕ್ಷೇತ್ರದ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಬರುವ ಆಗರ್ಗಾ ಕ್ರಾಸ್ದಲ್ಲಿ ಆಜಾದ್ಪುರ್ ರೋಡ್ದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ವಿಲ್ಲೇಜ್ ಇದೆ. ಆ ವಿಲ್ಲೇಜ್ದಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುತ್ತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಮಹಿಳೆಗಳಿರಲಿ ಲೇಬರ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಜನರು ಇರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರಿಗೆ ಭಾಳ ತೊಂದರೆವಾಗಿದೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಯಿತು. ಹುಂಡೇಕರ್ ಕಾಲೋನಿ ಮತ್ತು ಶೇಖ್ ಕಾಲೋನಿ ತಕ್ಷಣವಾಗಿ ವಾಲಂಟಿಯರಾಗಿ ನಮ್ಮ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿಗಳಾದ ಶ್ರೀಮತಿ ಅತ್ತರ್ ಪ್ರವೀಣ್ಜಿ ಅವರು ಸರ್ವೆ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ಟೀಮ್ ಮುಖಾಂತರ ಹೋಗಿ ಸರ್ವೆ ಮಾಡಿ ಅವರು 100 ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಏನಂದರೆ ಊಟ ತಯಾರು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಊಟ ನಮ್ಮ ಆ ಊಟ ಏನಂದರೆ ರಾತ್ರಿ 5ನೇ ತಾರೀಕು ರಾತ್ರಿ 7:30 ಗಂಟೆಗೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಹೋಗಿ SSC ಆಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಕೊಡೋದಕ್ಕೆ ಇದು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ SSC ಆಗಿದೆ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಹೇಳೋದಕ್ಕೆ ಇಚ್ಛಪಡ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಏನಂದರೆ ಈಗ ಅವರು ತಮ್ಮ ಈ ಕಠಿಣ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಹೆಂಗೆ ಮಾಡಿದೆ ಅಂದೇಳಿ ಅವರು ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಶ್ರೀ ಅತ್ತರ್ ಪ್ರವೀಣ್ಜಿ ಅವರು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಏನಂದರೆ ನಮ್ಮ ಮೈಕ್ ಅವರಲ್ಲಿ ರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ಬರಕಾತು. ಜಬ್ಸೆ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಕಾ ಸಿಲ್ಸಿಲಾ ಶುರು ಹುವಾ ಹೈ ಪೂರೆ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಮೇ ಔರ್ ಖಾಸ್ಕರ್ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಮೇ ಜೊ ಲೇಬರ್ ತಬಕಾ
जो डेली वेजेस काम करने वाले लोग हैं लॉकडाउन की वजह से इंतहाई परेशान हैं, और गुलबर्गे में कई तंजीमें, कई लोग आगे बढ़कर अनाज पानी, राशन किट्स और खाना वगैरह तकसीम कर रहे हैं, बहुत सारी तंजीमें हैं। मैं भी जो है ना तकरीबन तंजीमों से लोगों को, गरीब लोगों को भी फ़ायदा पहुँचा है कि और भी जो लोग बढ़ के काम करना चाह रहे हैं, उनको आना चाह रहे, तो मैं अख्तर परवीन नाडगोड़ा स्टेट सेक्रेटरी सेवा दल और वल्सल कुमार जी स्टेट जनरल सेक्रेटरी सेवा दल, इन लोगों से मिलके मैं अपने वार्ड के वार्ड नंबर 13 में आता आज़ादपुर रोड से नज़द हुंडेकर कॉलोनी के बाजू शेख कॉलोनी बोल के है, वहाँ पर ले आके इनको सर्वे कराया। ये लोग भी बहुत मुतासर हुए कि वाकई इंतहाई वहाँ पर लोग लेबर तबका है और उनको खाने के पैकेट्स, अनाज की पैकेट की बहुत सख्त ज़रूरत थी। तो ये लोग जो है ना कल 5 तारीख को वहाँ पर जो है ना तकरीबन 1-2 सौ आदमियों का खाना तकसीम करे लिया कर पूरा, और जो है ना आज अनाज भी तकसीम करने वाले हैं वहाँ पर। लिहाजा मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारा काम मीडिया में बोलना नहीं है, सोशल मीडिया में फ़ोटो डालना नहीं है, क्योंकि देना है तो ये हाथ से दे रहे, ये हाथ को मालूम नहीं होना, मगर बोलना ज़रूरी इसलिए भी है कि ताकि ये लोग दूसरों तक भी पहुँचे मैसेज कि और भी लोग इस तरह आगे आए हैं, क्योंकि लॉकडाउन का सिलसिला बहुत बड़ा है, क्योंकि जो भी इनकलाब आ रहा है आप देख रहे हैं कि NRC की तरफ से शाहीनबाग में भी जो हुआ है वो सिर्फ सोशल मीडिया की वजह से ही पूरे हिंदुस्तान में इस तरह हुआ है। मैं चाहता हूं कि ये भी जो लोग दे रहे हैं साहिब खैर हजरात अनाज के किट्स है, खाने के किट्स है, पैकेट्स जो दे रहे हैं, वो देख के लोगों को अवेयरनेस पैदा हो कि और भी इस तरह के लोग आगे बढ़ें, इस तरह जो है ना करने के लिए हम उनको हिम्मत देते हैं, और हम लोगों को ये कहेंगे कि आप भी आइए, क्योंकि गुलबर्गा भी एक सिलम एरिया बहुत बड़ा है, एक्सटेंशन एरिया, कॉलोनी बहुत है, लेबर तबका ज़्यादा है, तो उसमें और आदमियों के काम करने की ज़रूरत है। इतना कहते हुए कल का डेट और महीना बोलो। कल 5 तारीख को वहाँ पर पहुँचे हैं शाम में, इंशाल्लाह राशन किट्स भी देंगे। अप्रैल 5 2020 मैं मकबूल अहमद सगरी सोशल वर्कर मजलिस तामीर मिल्लत का जनरल सेक्रेटरी हूँ।